हाँ तो भाइयों क्या हाल है आपका। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे यार, इस होंगे फिटफाट होंगे यार। तो पिछली वीडियो का सीन ये था कि उसके अंदर जो है ना हमने बड़ा कुछ किया, गुड्डे शुड्डे लाए थे और फिर उसके बाद एक गुड्डा हमारा कट गया। उसके बाद हमने अपना दोबारा गुड्डा बनाया। उसके बाद हम ऊपर जाकर उड़ाया गुड्डा, पेचे शेटे डले, बड़ा कुछ सीन हुआ था हमारे लिए। मगर वो कोई वीडियो के मसला था तो वीडियो ख़राब हो गई। तो वीडियो अब एरर आ गया यूट्यूब पे। अभी इसको मैंने एडिट सेडिट करके सारा कुछ किया मगर वो दोबारा नहीं हो रही कि मैंने परसों जो भी कहा था मैंने चैलेंज की वीडियो डालेंगे। एक बार कज़न आएगा फिर उसके साथ अब जाएंगे तो उसको चैलेंज वगैरह करेंगे। ओके बाकी अभी आपको चलते हैं, बाइक का दीदार कराते हैं, बंदा शंदा हुआ है। उसके बाद ऊपर चलेंगे, ऊपर जाके हमने जो है ना गुड्डे शुड्डे उड़ाएंगे। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। कज़न आया था, कल भी आया था, परसों भी आया था। फिर वो रोज़ रोज़ नहीं आता, उसकी यार यूनिवर्सिटी है वो पढ़ता है तो इसलिए फिर यूनिवर्सिटी से रोज़ रोज़ नहीं आ सकता। इसलिए फिर मैंने कहा कि आज जो ना हम अकेले कोई सफ़र करेंगे। अच्छा हाँ जी, तो अभी हम छत पे आए हैं। धूप आज थोड़ी सी हल्की फुल्की है, हल्की सी बादल शादल आए हैं, फिर से सीन हुआ है तो वहाँ चल रही है। तो अभी अभी गुड्डा शुड्डा आते हैं, आपको शापरी भी दिखाता हूँ जो बनाई है और उसके बाद उड़ाते हैं, सेट करते हैं। हाँ जी भैया, तो ये है यार गुड्डा। अच्छा ये पिन्ना है, ठीक है, ये पिन्ना मैं नया लेके आया था। तो इसका गुड्डे का ये सीन होता है ना शापरी का, तो इसको जितना आप ढीला बनाओगे ना, ढीला देखो ये है ना, ये इसमें इतनी इतनी होनी चाहिए ढील। ये ढीला जितना बनाओगे ना, अभी ये इसको मैं आप हल्का सा उड़ा के दिखाता हूँ। ये देखिए ना, ये ऐसे करके ना ढील से जितना भी उड़ेगा ना उतना फ़ायदा है। शापरी का ये होता है। दूसरे जो गुड़े होते हैं ना, वो दूसरे उनका अपना सीन होगा, वो जितने टाइट होंगे उनको वो इसलिए उड़ते हैं। तो अभी मैं फ़ोन के रखता हूँ, उसके बाद फिर आप गुड्डा उड़ा के दिखाते हैं। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। A few moments later. मजा आया। राजा जी तो अभी इधर आए हुए हैं बाहर ज़रा घूमने के लिए। 2000 years later. हाँ जी, तो भाई हम आ गए हैं और अभी हम गए हुए थे उस साइड घूमने फिरने के लिए, चक्कर लगाने के लिए। मैंने कहा थोड़ा बाइक को ना थोड़ा एक चक्कर लगा दिया जाए ना, तो उसका इंजन ऑयल जो है ना सेट रहता है। अभी कॉलेज से आया था ना, तो मैं अभी शाम को थोड़ा दिल करता है थोड़ा बंदा घूम फिर के आए, तो एक चक्कर लगाते ना चाहिए। तो बाकी इंशाल्लाह देखते हैं कुछ ना कुछ। और आप लाइक शेयर सब्सक्राइब किया करें, मुझे सपोर्ट मिलेगी। मैं इंशाल्लाह ब्लॉगिंग का कंटिन्यू रखूँगा। जैसे अगर आप जैसे है ना, मैं अक्सर लोगों को देखता हूँ कि 2-3 ब्लॉग बनाते हैं ना, तो उसके बाद उनको सपोर्ट नहीं मिली होती, वो छोड़ देते हैं। मेरा इंशाल्लाह पक्का इरादा है कि आगे तक लेके जाना है इसको। ठीक है गाइस, यार आज के लिए इतना कुछ ही है, ठीक है। आपको किसी और नेक्स्ट वीडियो में और ब्लॉग यहीं भी एंड करते हैं, ठीक है। उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा और आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। ओके जी, खत्म। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। आप जनाब बड़े प्यार से बुलाती थी वो चली गई तो लगा प्यार करने वाला नहीं है उसके एक सवाल पे मैं लाजवाब। आज जवाब है मेरे पास, सवाल करने वाला नहीं है।